अच्छा, क्या हुआ, किस तरीके से आप लोग कहाँ थे? उधर था खेड़ी कोडे खेड़ी दिनी बड़ी बाजो जन खेड़ी दिनी आडी जना मेरी आस पड़ी को खेड़ी उलड़ आवणगी बड़ियो हैंग हो तो डोणी सेमोन मई परिवार के लोग कहाँ थे? परिवार अलगो नेड हो कोन भाई बी डोणी कीड़ो। अच्छा, क्या था उस वक्त, कैसे ऊपर से आया, किस तरीके से? ऊपर आई पड़ी बी डोणी कोडे लड्डी बाजियो जते भाई उजला खिला जो जग्गियो डेरो जग्गी पास हुनेडो आयो को डोणी।